देखें देहाती लोग कैसे इन मोर और मोरनियों से प्यार करते हैं। और ये इनको जो है वो ये दाना पानी दे रहे हैं। और ये सामने देखो, ये बिल्कुल ही इनके करीब खड़ा है और ये डरते नहीं हैं, क्योंकि ये हमारे थर के लोगों से ये मोर बहुत प्यार करते हैं। तो ये बड़े लोग जो होते हैं ना, वो कोशिश करते हैं कि बंगलों में उनकी जो है वो ब्यूटी को बढ़ाने के लिए वो कोशिश करते हैं वहाँ रहने की, लेकिन वहाँ पे ये मोर मर जाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ थर में ये जो है वो इनको कुछ भी नहीं होता है, ये इनका असल देश है। और ये मोर और ये सब मोरनियाँ साथ में बहुत खुश नज़र आ रहे हैं। अगर आपको ये वीडियोज़ अच्छी लग रही है तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें।